हेलो मिस्टर बहादुर जी। आपके चाचा जी ने आपको याद किया है जी। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। मिस्टर बहादुर प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। आपके दोस्त का कॉल आ रहा है बहादुर जी। कृपया करके बात समझिए और फ़ोन उठाइए। मिस्टर बहादुर साहब प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए एक बार। किसी को बात करनी है आपसे। बहादुर भाई प्लीज़ फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज़ पिकअप द फ़ोन।